दोस्तों ये जो पीसी है HP 400 G5MT माइक्रो टावर पीसी है और इसमें डिस्प्ले आ रहा है, बट ये ऑल यूज रियर USB फ्रंट USB नॉट वर्किंग। ओके, तो इसमें कैसे इसको हम ठीक करेंगे चलिए जानते हैं। तो ऐसा फर्स्ट ऑफ ऑल ऑन कर लेते हैं, देख लेते हैं डिस्प्ले वगैरह। तो लाइट तो आ गई, आप देख सकते हैं डबल हिट, और डिस्प्ले भी आ जाएगी इधर। तो इधर हम केबल लगा लेते हैं इधर। ये देखिए एक काम कर रहा है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पोस्ट एरर आ गया तो वो अलग है, क्योंकि ये हार्ड डिस्क कुछ भी कनेक्ट नहीं है। देखिए यहाँ पे काम नहीं कर रहा है। तो ये यहाँ पे एक काम कर रहा है और आगे एक आध काम कर रहा होगा या नहीं काम कर रहा होगा, और ये भी नहीं काम कर रहा है। तो सारे पोर्ट नहीं काम कर रहे हैं, तो उसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं देख सकते हैं। इधर कुछ भी काम नहीं कर रहा। तो लास्ट तक देखिए क्या चेक करना है, पहले चेक करना जान जाएंगे तो इसे रिपेयर भी कर सकते हैं, अदरवाइज़ ये रिपेयर नहीं होगी, ठीक है। तो ये फ्रंट में ये भी काम नहीं कर रहा है। तो बताना चाहूँगा दोस्तों, बंद कर लेते हैं पीसी, कहीं शॉर्ट ना हो जाए। तो फ्लैश से जला के दिखाता हूँ, मैं रिपेयर करके भी दिखाऊँगा। पहले ट्रबल शूटिंग बता देता हूँ, यूएसबी प्रॉब्लम की ट्रबल शूटिंग कैसे होती है। तो इधर देखिए, ये जो अपनी यहाँ पे एल लगे हैं कॉयल L3 L4 L1 L2, ठीक है। तो ये कॉइल्स ख़राब होते हैं, ठीक है। चलिए चेक करके जानते हैं इसको कैसे, इसको हम चेक करते हैं, ठीक है। कि क्या गुड कंडीशन होती है हम इसको चेक करके देखेंगे। तो मल्टीमीटर आपके पास होना चाहिए, बाजार मोड पे इसको सेट करेंगे, चेक करेंगे तो ये बीप करेगा। कॉइल का काम है बीप करना, फ्यूज का काम है बीप करना। वैसे देखिए यहाँ पे इस साइड में 2 पिन है, इस साइड में 2 पिन है। तो इधर एक पिन इधर चेक करेंगे और एक पिन इस साइड में चेक करेंगे, तो बीप आना चाहिए दोनों से। तो एक में बीप आ रहा है देखिए, तो एक में बीप आ रहा है तो एक ही काम करेगा, ठीक है। ये देखिए दोनों साइड में जिसमें बीप आएगा तो पूरा यूएसबी कोड पोर्ट काम करेगा। तो एक एक साइड में सब में फॉल्टी है लगभग। तो ये क्या करेंगे, सबको निकाल के हम क्या करेंगे यहाँ पे जंपर कर देंगे। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं, हाथ के हाथ जंपर कर लेते हैं, ये चल जाएगा। तो ऐसे किसी बोर्ड में यूएसबी आप नॉट वर्किंग जो ब्रांडेड पीसी होते हैं OEM के, डेल HP लेनोवो हो गया, तो ठीक कर सकते हैं। तो निकाल लिया हमने इसको। अब यहाँ पे सीधा सीधा जंपर कर देंगे, जो हमारा प्रॉब्लम है वो यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो अभी हम देखते हैं यहाँ पे नियर बाई। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक जंपर वायर लेंगे कॉपर का और थोड़ा सा इस पर शोल्डर कर लेंगे हाथ के हाथ, जिससे हमारा अच्छा शोल्डिंग हो सके। जैसे जंपर वायर हो कॉपर वायर हो आपका, उससे आसानी से ठीक हो जाता है। तो कॉपर वायर किसका बनाना है मैं बता रहा हूँ। हाँ, तो देखिए इस तरह से एसएमपीएस का जो कॉपर वायर होता है जनरली हम उसको ले लेते हैं। ये रहा अपना एसएमपीएस का कॉपर वायर, ठीक है। और सिंपल जंपर लगाते जाएंगे स्ट्रेट, जैसे फ्यूज था। तो जंपर लगाने के पश्चात मैं आपको दिखाऊंगा अभी। कि ये आपस में पॉइंट शॉर्ट होगा तो फिर काम नहीं करेगा, ठीक है। तो इसके लिए हम इसमें शोल्डर कर लेते हैं हल्का सा, इस वायर में शोल्डर होना चाहिए तभी ये पकड़ेगा, अदरवाइज शोल्डर तो हो जाएगा। थोड़ा सा फ्लक्स का भी इस्तेमाल करेंगे इसमें। ट्रैक बहुत नाजुक होता है, आराम से जल्दीबाजी नहीं करनी है।
चलिए एक बार जंपर लगा के हम कंटिन्यू करेंगे, वीडियो को दिखाएंगे, थोड़ा समय लग रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे हमने जंपर कंप्लीट कर लिया है। आप देख सकते हैं जंपर कैसे कैसे लगाया है। तो जंपर हम इधर इधर से लगाए हैं ऐसे स्ट्रेट, जैसे एक लाइन हम खींचते हैं यहाँ से, जैसे आप देखो ऐसे वायर रखा है तो ऐसे ऐसे जंपर लगा है, ठीक है। ओके, स्ट्रेट लगा, स्ट्रेट लाइन जैसे हम खींचते हैं ना यहाँ पे, ऐसे जैसे है ये वायर, कॉपर वायर, तो इसी तरह ऐसे जंपर लगा है। तो एक साइड मैं इधर सोल्डरिंग किया हूँ, आप देख सकते हैं इधर एक साइड इधर, एक साइड इधर सोल्डरिंग किया हूँ, ठीक है। तो ऐसे ऐसे मैंने 2 ऐसे एक और लगाया है, तो एक साइड इधर, तो इसी तरह यहाँ पे लगा। और अब चलते हैं ऑन करके देखते हैं। अब ये चारों पोर्ट काम करना चाहिए, ठीक है। जूम आउट कर लेते हैं, तो ये चारों पोर्ट ठीक हो जाएगा। इसीलिए मैंने जंपर आप खुद लगा सकते हैं, क्योंकि माइक्रोस्कोप नहीं है कि हम इसमें क्लियरली दिखा पाएँ। सो ऑलमोस्ट हम डन कर लेते हैं। ठीक है, ऑन हो गया, डबल हिट आ गया और डिस्प्ले भी हमारा आ जाएगा। तो इस लाइट को हम बंद कर लेते हैं, ठीक है। और देखिए लोअर वाले में लगा हुआ है, तो एक एक करके चेक कर लेते हैं। देखिए ये हमारा USB इस पे आ रहा है, ठीक है। आप सेकंड भी चेक कर लेते हैं, तो इस पे भी हमारा यहाँ पे देखेंगे तो आ गया है, ठीक है। अब थर्ड पे चेक करते हैं, तो थर्ड वाला भी यहाँ पे, थर्ड वाला नहीं आया क्योंकि हो सकता है जंपर ढंग से ना लगा। फोर्थ वाला आना चाहिए, थर्ड और फोर्थ नहीं आया क्योंकि ये इधर भी जंपर दिया है, देखिए इस साइड में जंपर है। चलिए वो तो अलग की बात है, हम इस वाले को चेक करेंगे, लाइन वाले को। तो लाइन वाला भी कोई काम नहीं कर रहा क्योंकि वहाँ भी जंपर लगाना होगा। अभी 2 में ही जंपर लगा है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इधर। तो इसी तरह ये सारे जैसे यहाँ पे आपके दिए हुए कॉइल्स, इसको भी आपको जंपर करना हो तो दोनों USB पोर्ट काम करना चालू और कर देगा, जो नहीं काम कर रहा है, ठीक है। ये देखिए ये वाला पोर्ट है, ये वाले और सामने वाले। तो आई होप ये इनफ होगा आपके लिए, तो आप लोग आसानी से इसे ठीक कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, मिलते हैं अगले वीडियो में।